तेल बहुत हो गया। कले रखा ना और डब्बे कले रखो ना होता को तो कले ए ये ऐसा होते कुट के तो रखो ना जी। साफ मारना रखना तभी ठीक है। क्यों सही तेल तो होने ठीक है। इसके तो हो सबको मली बनती है किसी का तो क्या नवे पानी भी नहीं पालक करा गया कितना अब निकले तो पीना मेरा ना क्यों फिर भी ऐसा लगे दोस्तों ट्रैक्टर ना इंजन सीज हो गए ते हुण अब रात पूरा होती ते इत्थे डेरे तो खोलिया जामुन ने बूटे का ले उस्ताद ने इत्थों बुला के आंदा है। जनरेटर आंदा है माशाअल्लाह तकड़ा जनरेटर है। पेट्रोल गैस दो ही ते चालू है ते हुण इत्थे ही असां तुहानूं पालिश पुलिश ऐडां ब्लॉक शाक इत्थे ही करसां सारा कुछ इत्थे ही ओके करके लासां। उस्ताद ही लगे बाकी अल्लाह पाक खैर करो। चलना है